हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके। बाज़ मर्तबा जब आप व्हाट्सएप की कोई ऑडियो प्ले करते हैं तो साथ में एक नोटिफिकेशन बेल भी बजने लगता है। जैसे कि मैं ये ऑडियो प्ले करता हूँ तो देखें, ये साथ में ये नोटिफिकेशन बेल भी बजने लगता है। तो अगर आप इस प्रॉब्लम से परेशान हैं और इसका सलूशन चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। ये 2-3 स्टेप्स में मैं आपको इसका रिज़ोल्यूशन बताऊंगा। सबसे पहले आप अपने मोबाइल के सेटिंग्स में जाएं। मोबाइल के सेटिंग्स में जाएं और यहाँ पे टाइप करें नोटिफिकेशन टैब पे क्लिक करें, स्क्रॉल डाउन और व्हाट्सएप पे क्लिक करें। यहाँ पे आप मीडिया प्लेबैक्स सेलेक्ट करें। मीडिया प्लेबैक एलो नोटिफिकेशन इसको ऑफ करें। जो ही आप एलो नोटिफिकेशन इसको ऑफ करेंगे तो आपका ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। अब चेक करते हैं। मैं दोबारा इसको प्ले करता हूँ। देखें दोस्तों, वो नोटिफिकेशन साउंड अभी नहीं बज रहा। उम्मीद है ये आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। थैंक यू वेरी मच। दोस्तों, एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा भी आपको टिप्स एंड ट्रिक्स और टेक प्रॉब्लम सॉल्यूशंस पे वीडियोस मिलती रहें। शुक्रिया।